दोस्तों बात करते हैं टस्क्यू एक्स प्लस सिरप के बारे में। दोस्तों इस सिरप का यूज मुख्य रूप से मलगम वाली खांसी के लिए किया जाता है। इसके कंटेंट्स की बात की जाए तो इसके अंदर ट्रिब्यूटालाइन सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड और गुआफेंसिन आता है। दोस्तों ये सिरप नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जमे हुए मलगम को पतला करती है, जिससे वो आसानी से बाहर आ जाता है। इसके मैन्युफैक्चर की बात करें तो इसे ब्लू क्रॉस फार्मा द्वारा बनाया जाता है। तो दोस्तों ऐसे ही दवाओं संबंधी छोटी और महत्वपूर्ण जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें।